दोस्तों अगर आप एयरटेल डिजिटल टीवी को यूज़ करते हो और एयरटेल डिजिटल टीवी का सेट टॉप बॉक्स में आपका साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, ऑडियो का प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है और इस प्रॉब्लम्स का आप कैसे सॉल्यूशन करोगे ये जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपका जो एयरटेल डिजिटल टीवी का रिमोट है, इससे एक बार रिमोट से आपका वॉल्यूम को इंक्रीज़ करना है। जो भी वॉल्यूम प्लस को प्रेस कर करके इससे होता है क्या, कभी-कभार अपना सेट टॉप बॉक्स म्यूट मोड में रहता है या फिर वॉल्यूम लो हो जाता है सेट टॉप बॉक्स का, जिसका चलते हुए भी ऑडियो का प्रॉब्लम शो होता है। एक बार अपना सेट टॉप बॉक्स का देख ले, सेट टॉप बॉक्स का रिमोट से काम बिल्कुल सही दे रहा है, इसका बाद भी साउंड नहीं आ रहा है, देन आपको करना है क्या है, टीवी का रिमोट से टीवी को वॉल्यूम को थोड़ा इंक्रीज करना है। तो टीवी का वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा करने पर अगर साउंड आ जाए तो आपका टीवी में साउंड लो था, जिसका चलते साउंड नहीं आ रहा था। और अगर इसका बाद भी साउंड ना आए, देन आपको क्या करना है, सारे स्टेप जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर ऑलवेज आपको टीवी एंड डीटीएच रिलेटेड वीडियोस का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइज, यहाँ से मैंने 28 तक वॉल्यूम को बढ़ाया, तो ज़्यादा किया, इसका बाद भी देखिए साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो अब प्रॉब्लम्स होता है कनेक्शन में होगा, कनेक्शन में प्रॉब्लम होगा। काफ़ी सारे टीवी जैसे कि नॉर्मली मार्केट में आया हुआ है, तो ऐसे में कुछ टीवी में होता है कि कोई सेट टॉप बॉक्स का साउंड सपोर्ट नहीं करता। तो यहाँ से इशू ऐसा होता है, एचडीएमआई केबल से अगर आपने कनेक्ट कर रखा है तो पिक्चर्स आपका बिल्कुल बढ़िया आता है, बट ऑडियो नहीं आता, साउंड नहीं आता। तो ऐसे में आपको कभी-कभार यहाँ से 3RC लीड से भी कनेक्ट करना पड़ता है। जो ऑडियो वीडियो लीड है ना, व्हाइट, रेड एंड येलो वाला कनेक्शन है, इससे भी कनेक्ट करके चेक करना पड़ता है। तो कभी-कभार ऐसा हो जाता है, कुछ टीवी में आपको एचडीएमआई केबल से कनेक्ट किया तो साउंड नहीं आता। तो यहाँ से एक ओरिजिनल 3RC लीड के कनेक्ट करें जब भी करें, क्योंकि इस ओरिजिनल वाला से करेंगे तो आपको साउंड क्वालिटी बेटर रहेगा, पिक्चर क्वालिटी भी बेटर रहेगा। तो यहाँ से एक ओरिजिनल जैक चाहिए, देन डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्तों, 250 का आ रहा है, आप परचेज़ कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी लिंक दे रखा है। तो यहाँ से देखिए ये वो जैक है, इसी जैक से आपको कनेक्ट करना है। तो इसी जैक से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपका टीवी का बैक साइड में भी एक बार चेक करें, कभी-कभार कनेक्शन लूज़ होने की वजह से भी साउंड का इश्यू आता है। तो यहाँ पे देखिए वीडियो ये रहेगा आपका। तो अलग-अलग टीवीज़ में अलग-अलग टाइप का होता है ऑडियो, तो आप थोड़ा चेक कर लें, चेक करके ऑडियो एंड वीडियो सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करके ये जैक को यहाँ पे इसे जुड़ना है, ठीक है? येलो के साथ येलो को जुड़ना है, व्हाइट के साथ व्हाइट और रेड के साथ रेड। LR रहेगा, तो इसके साथ ऑडियो को जुड़ना है, ठीक है? और बाकी का यहाँ पे आप जोड़ दें, ठीक है? यहाँ पे जुड़ के एबी मोड करके एक बार साउंड क्वालिटी चेक करें। अगर आपका साउंड आ रहा है, देन एचडीएमआई सपोर्ट नहीं कर रहा है ऑडियो इस सेट टॉप बॉक्स से इस टीवी तक, ये इशू भी हो सकता है। या फिर आपका ऑडियो वीडियो लीड से अगर कनेक्ट कर रखा है फिर भी नहीं है, तो या फिर जैक का इशू हो सकता है। तो ये सारे कनेक्शन एक बार चेक कर ले। चेक करने के बाद, एक बार सब कुछ चेक करने के बाद फाइनली अगर आपका साउंड आ जाए तो आ गया, अगर साउंड ना आए, ऐसे में आपने करना क्या है, चलिए ऐसे में सबसे पहले ऐसे में आपका जो ये सेट टॉप बॉक्स है, इस पर कोई इश्यू है कि नहीं ये चेक करें। तो इसे चेक करने के लिए आप अपना एक कोई अलग सा सेट टॉप बॉक्स जोड़ दें थोड़ी देर के लिए यहाँ पर। अगर उस सेट टॉप बॉक्स जोड़ने के बाद उस सेट टॉप टीवी पे साउंड आ जाए, देन आपका सेट टॉप बॉक्स का इश्यू है। सेट टॉप बॉक्स का इश्यू, सेट टॉप बॉक्स को रिप्लेस करना पड़ेगा, तो आपका साउंड का इश्यू सॉल्व हो जाएगा। और अगर सेट टॉप बॉक्स चेंज करके कोई एक एक सेट टॉप बॉक्स जोड़ने के बाद या फिर डीवीडी वगैरह हो, कुछ भी जोड़ने के बाद अगर साउंड नहीं आ रहा है, तो आप समझ लेना आपका टीवी का भी इश्यू है। ये जो ऑडियो वाला प्रॉब्लम सेट टॉप बॉक्स से भी हो सकता है, टीवी का भी हो सकता है। ऐसे में एक बार सारे कनेक्शन वगैरह जैसे मैंने बताया ऐसे चेक करें, चेक करने के बाद भी अगर आपका कनेक्शन बिल्कुल सही आने के बाद भी साउंड नहीं आ रहा है, देन टीवी एंड सेट टॉप बॉक्स दोनों में है। ऐसे में एक सेट टॉप बॉक्स या फिर सेट टॉप बॉक्स की जगह पर कोई डीवीडी कनेक्ट करके साउंड वगैरह चेक कर ले। अगर आपका टीवी का या फिर टीवी पे पेन ड्राइव जुड़ के एक बार साउंड चेक कर ले, तो अगर टीवी का साउंड बिल्कुल सही है, देन सेट टॉप बॉक्स का इश्यू है, और टीवी का साउंड नहीं आ रहा है, टीवी का इश्यू है। तो दोस्तों अगर ऐसे में एक नया कनेक्शन चाहिए एयरटेल डिजिटल टीवी का, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको 1180 का आ रहा है, आप परचेज़ कर सकते हो 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन के साथ। और अगर एलजी टीवी का रिमोट चाहिए, देन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से परचेज़ कर सकते हो ओरिजिनल एलजी टीवी का रिमोट। एचडीएमआई केबल चाहिए, ये सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों ये छोटा-सा वीडियो आप अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे भी इस तरह से छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ इस चैनल पर मिलते रहेंगे। मिलते हैं फिर से एक और नए वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।